नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने इस YouTube चैनल जिसका नाम है स्क्रीन प्रिंटिंग मशीन। जैसे लास्ट वीडियो में दोस्तों हमने बताया ही था और एक पोल हमने कराया था जिसमें आपसे पूछा गया था कि आप किस चीज़ के बारे में जो अगला वीडियो है वो जानना चाहते हैं, तो वो पोल में हमने बायोवॉस टी शर्ट्स रखे थे। टी शर्ट्स मैन्युफैक्चरिंग सिटीज़ है और उसकी जो कंपनीज़ हैं, जो फैक्ट्रीज़ है, उसके बारे में वीडियो चाहते हैं या आप पफ प्रिंटिंग के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो वोट पड़े थे दोस्तों वो था टी शर्ट्स मैन्युफैक्चरिंग जो फैक्ट्रीज़ है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए। तो वैसे ही एक फैक्ट्री के बारे में आज हम बात करने वाले हैं जो कि तिरुपुर में बेस्ड है। जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो वहाँ पर बेस्ड है, बट उसका जो एक कॉरपोरेट ऑफिस है वो यहाँ मुंबई में है। तो हम उसकी बात कर लेते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। वेलकम टू कैसाब्लांका अपैरल्स, वन ऑफ इंडियाज लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर्स ऑफ क्वालिटी प्रमोशनल टी शर्ट्स। फाउंडेड इन 1993, कैसाब्लांका अपैरल्स स्पेशलाइजेस इन मैन्युफैक्चरिंग टी शर्ट्स फॉर द प्रमोशनल गार्मेंट इंडस्ट्री। आवर टीम ऑफ मर्चेंडाइजर्स इन मुंबई एंड तिरुपुर are capable of servicing over 100 clients at any given point of time, with order sizes ranging from a few hundred to well over 100,000. We hold ready stocks of t-shirts in varying qualities, styles, colors, and sizes to meet the urgent requirements of our clients. Our network of distributors across India hold ready stock of t-shirts as well, whereby it's no longer a long wait for clients to get a custom t-shirt. Kasablanka Apparels has over the past two decades emerged as the market leader in the promotional garment industry in India. From yarn to finished garments, our entire manufacturing facility is system driven, ensuring consistency in quality in all our products throughout the year. At a time when manufacturers were competing on the price, we at Kasablanka Apparels focused only on quality, enabling us to gain a reputation of being one of the best promotional t-shirt manufacturers in India. Our prices, however, are very competitive, but it is never at the cost of quality or timely delivery. Our fabric is knitted on state-of-the-art German machines and has been set to maintain the same quality throughout the year. Kasablanka also has its own dyeing unit as well, with machine capacities ranging from 5 kilograms to 1,500 kilograms. The 5 kilogram machine helps us make color-specific samples within a day. Having an in-house printing and embroidery unit helps us achieve quality reproduction of company logos, which otherwise would be very difficult to replicate. Kasablanka Apparels has also invested in new technologies such as an eco-encryption machine, which is capable of printing a three-dimensional half-tone metallic or matte logo and making it the final solution to all branding limitations. Kasablanka Apparels is also the only t-shirt company in India to offer compressed t-shirts. It's an innovative way to pack your t-shirt in the shape of your product. At Kasablanka, manufacturing t-shirts is not only our business, it's our passion. उम्मीद कर रहा हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये आपको बहुत ही हेल्प करेगा। आपके टी शर्ट जो परचेज़ करना है आपको, जो भी आप ब्रांड है लेके सेल कर रहे हैं या प्रिंट करना चाहते हैं, तो उसमें ये बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प करेगा। मैं खुद ये कंपनी में विज़िट किया हूँ, यहाँ पे इनके जो मैनेजर्स हैं उनसे बात किया हूँ और प्रोडक्ट भी इनका बहुत ही अच्छा है, तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। हमारा जो नेक्स्ट वीडियो है वो आने वाला है जो बेवकूफ़ कंपनी है, जो आपने नाम सुना होगा, जो टी शर्ट्स की ऑनलाइन सेलिंग्स करती है, प्रिंटेड टी शर्ट्स हो गए, प्लेन टी शर्ट्स हो गए। तो वो बेवकूफ़ का जो हिस्ट्री है, कैसे वो स्टार्ट हुई, कहाँ से स्टार्ट हुई, उसके ओनर कैसे स्ट्रगल किए, वो जो सारी चीज़ें हैं हम वो नेक्स्ट वीडियो में हम उसकी बात करेंगे, ताकि जो हमारे नए नए जो हमारे जो टी शर्ट्स के लाइन में जो हमारे नए बंदे आ रहे हैं उनको कुछ मोटिवेशनल वहाँ पे मिल सके कि स्ट्रगल कैसे करना है, कैसे आगे बढ़ना है, कौन कौन सी परेशानियाँ हमें आ सकती हैं।
हालांकि ये जो टाइम है वो 10 साल का पीरियड है, आप समझिए कि 10 साल, यानी उन्होंने कुछ 2013 12-13 में स्टार्ट किया था, तो अभी 2021 चल रहा है, तो ये 10 साल में बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं, तो उस हिसाब से हमारा जो चैलेंजेस है वो भी बहुत सारे चेंज हो गए हैं। तो हम उसे पहले देखेंगे कि उन्होंने कैसे इसको धीरे छोटे बिजनेस को बड़ा किया, और बड़ा करने के बाद अभी वो एक कंस्टेंट पूरा, अगर आप देखेंगे तो वो बिजनेस बहुत अच्छी तरीके से चला रहे हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, बेवकूफ़ जो कंपनी है उसके बारे में हम उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो मिलते हैं फिर दोस्तों एक नई वीडियो में। जय हिंद।